दोनों शिकारी चील के घोंसले के पास आ जाते हैं। चलिए कालू जी, घोंसले के अंदर जाकर देखते हैं उस चिड़िया का क्या हाल हो गया है। अरे गोरी, अगर चील अंदर हुआ तो हमारा क्या होगा? पहले इस बात का सोचो। हाय रे मेरी फूटी किस्मत, मेरा पति कितना डरपोक है। कालू जी, आप बेकार में ही डर रहे हो, डरपोक कहीं के। हाँ, आओ मेरे पीछे पीछे। अरे कालू जी, यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, बस ये अंडे हैं। पर ये अंडे किसके हो सकते हैं? तभी वहाँ पर लाडो आ जाती है। अरे गोरी भाभी और कालू भैया,